Hello kids, I'm Nancy Panchal, your educator and mentor on YouTube. Welcome to High Speed Education. आज हम क्लास 9 इंग्लिश की पोएम नंबर 2 विंड स्टार्ट करेंगे। विंड पोएम सुब्रमण्य भारती ने लिखी है। तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट वी विल रीड द पोएम। Wind comes softly. Don't break the shutters of the windows. Don't scatter the papers. Don't throw down the books on the shelf. There you look. What you did, you threw them all down. You tore the pages of the books. You brought rain again. You are very clever at poking fun at weaklings. Frail crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, crumbling wood, crumbling bodies, crumbling lives, and crumbling hearts. तो ये फर्स्ट पार्ट है पोएम का। इसमें विंड को हम कह रहे हैं कि वीक चीज़ों को डिस्ट्रॉय मत करो, जैसे कि विंडोज़ की शटर को ब्रेक मत करो, पेपर्स को स्कैटर मत करो, बुक्स की शेल्फ में से बुक्स को नीचे मत फेंको। बट विंड उन पर दया नहीं दिखाता, बस फर्स्ट पार्ट वीक थिंग्स को दिखाता है। नाउ सेकेंड पार्ट। द विंड गॉड knows and crushes them all. He won't do what you tell him. So come, let's build strong homes. Let's join the doors firmly. Practice to form body. Make the heart steadfast. Do this, and the wind will be friends with us. The wind blows out weak fires. He makes strong fires roar and flourish. His friendship is good. We praise him every day. Now, इस पार्ट में विंड गॉड स्ट्रॉन्ग सी चीज़ों को फ्लरिश करते हैं, मतलब उसको एनहांस करते हैं। तो हमें स्ट्रॉन्ग चीज़ें बनना है। तो फर्स्ट पार्ट में वीक चीज़ें, सेकेंड पार्ट में स्ट्रॉन्ग चीज़ें। नाउ हम समरी देखते हैं पोएम की। The first part of the poem describes the action of the wind. The poet asks the wind to come softly. He requests the wind not to break the shutters of the windows, not to scatter the papers and throw down the books from the shelf, but the wind throws the book and tears the pages. The poet says that wind makes a mockery of the weaklings. It brings down the frail houses, crumbling doors, rafters, and even weak hearts. It crushes everything that is weak. मतलब पोएम की फर्स्ट पार्ट हमें दिखाती है कि विंड को हमने कहा कि आप सॉफ्टली आओ, हमने कहा कि विंडोज़ के शटर को मत तोड़ो, पेपर को स्कैटर मत करो, बुक को शेल्फ से मत गिराओ। बट विंड कमज़ोर चीज़ों का मजाक उड़ाता है। वो पेपर को फाड़ देता है, बुक को शेल्फ में से फेंक देता है और विंडो के शटर को भी तोड़ देता है। तो पोएट ऐसा कहना चाहते हैं कि विंड हमेशा वीक चीज़ों की मजाक बनाता है। वो कोई भी कमज़ोर चीज़ हो, जैसे कमज़ोर घर, कमज़ोर दरवाजे, कमज़ोर राफ्ट और कमज़ोर दिल, सबको तोड़ देता है। मतलब हमें कमज़ोर नहीं बनना है। ये फर्स्ट पार्ट का मोरल है। नाउ द पोएट एडवाइसेस अस टू बी स्ट्रॉन्ग. Only then we can save ourselves from the wind. We should build strong homes with firm doors. Our bodies and hearts should be also strong. It is the way of the world to kick the weak and to be friends with the strong. The wind blows out the weak fires but makes the strong fires roar and flourish. Thus, the poem conveys the idea that nobody cares for the weak. Even the wind is on the side of strong people. We must make ourselves strong to become successful and overcome the challenges in life. Now, पोएट हमें स्ट्रॉन्ग बनने की एडवाइस करता है, क्योंकि ये विंड से हम तभी खुद को बचा पाएंगे जब हम स्ट्रॉन्ग होंगे। हमें स्ट्रॉन्ग घर बनाने चाहिए, मजबूत दरवाजे बनाने चाहिए, हमारे शरीर एंड हार्ट सब स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ें वीक होती है उसको वर्ल्ड किक करके बाहर निकाल देता है। और हमेशा हर इंसान ऐसा ही प्रेफर करेगा कि मेरा दोस्त स्ट्रॉन्ग हो, ना कि वीक। दैट्स वाई द विंड वीक को उड़ा देता है और स्ट्रॉन्ग के साथ दोस्ती करता है। अगर वीक फायर होगी तो विंड उसको ब्लो ऑफ कर देगा, मतलब बुझा देगा। बट अगर स्ट्रॉन्ग फायर होगी तो विंड में वो ज़्यादा ऊपर जाएगी, ज़्यादा फैलेगी। तो पोएम हमें यही आइडिया देता है कि कोई भी वीक की केयर नहीं करता। एक टाइम पे कोई भी वीक लोगों के साथ नहीं होगा, बट विंड भी एक स्ट्रॉन्ग पीपल के साथ है। लोग तो होते ही है, बट विंड भी एक साथ देगा कि अगर आप स्ट्रॉन्ग हो तो विंड गॉड भी आपका साथ देंगे। दैट्स वाई बी स्ट्रॉन्ग। हमें खुद को स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा ताकि हम सक्सेसफुल हो सकें। और चैलेंजेस, लाइफ में बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं। अगर वीक हो गए
तो हम वो चैलेंजेस को फेस नहीं कर पाएंगे। अगर हम स्ट्रांग होंगे तो सारे चैलेंजेस को ओवरकम कर पाएंगे। बस ये पोएम का वही सार है कि अगर आप वीक होगे, ये दरवाजे, खिड़कियाँ, घर, ये बस एग्जाम्पल है कि रियल वर्ल्ड में वीक लोगों की कोई जगह नहीं है। यहाँ पे जो विंड गॉड पोर्ट्रे की है वो वर्ल्ड पे पीपल होते हैं, वो दिखाया है कि कोई भी इंसान प्रेफर करेगा कि उसके साथ एक स्ट्रॉन्ग पर्सन रहे। कोई भी अपने साथ वीक नहीं रहेगा क्योंकि वो लायबिलिटी बन जाता है फिर बाद में। दैट्स वाई बी स्ट्रॉन्ग टू बी सक्सेसफुल। तो ये समरी है स्टोरी की। नाउ इस पोएम की फिगर्स ऑफ स्पीच। विंड कम्स सॉफ्टली। यहाँ पे हमने विंड को डायरेक्टली एड्रेस किया है, दैट्स वाई एपोस्ट्रॉफी। नाउ डोंट ब्रेक द शटर्स ऑफ द विंडोज। यहाँ पे भी एपोस्ट्रॉफी क्योंकि हमने डायरेक्ट एड्रेस विंड को किया है। सिनेक डकी इसलिए क्योंकि शटर्स विंडो को मतलब विंडो के पार्ट है, दैट्स वाई पार्ट आता है तो शटर मतलब सिनेक डकी होता है। लिटोट्स, डोंट मतलब नॉट का साउंड आया, दैट्स वाई लिटोट्स नेगेटिव है। नाउ डोंट स्कैटर द पेपर्स। अब यहाँ पे भी हम विंड को एड्रेस करते हैं ताकि मतलब अपोस्ट्रॉफी तो सब में होगा ही इस पोएम की हर लाइन में। और लिटोट्स इसलिए क्योंकि डू नॉट है, नॉट का साउंड, दैट्स वाई। Now don't throw down the books on the shelf. Apostrophe the wind के लिए and littles don't के लिए. Now alliteration. Don't throw down the books on the shelf. यहाँ पे don't and down the sound है, d sound है, that's the alliteration. There, look what you did. You threw them all down. यहाँ पे wind के लिए apostrophe and th sound. Look you what you did. You threw them all down. ये यहाँ पे t sound repeat हो रहा है, that's why यहाँ पे alliteration. Now you tore the pages of the books. विंड के लिए apostrophe and synecdoche क्योंकि pages बुक का पार्ट है, that's why. You brought rain again. यहाँ पे rain and again internal rhyme हो रहा है. You are very clever at poking fun at weaklings. Now यहाँ पे apostrophe विंड के लिए personification clever and poking दोनों human qualities है, but हमने वो विंड को दी, that's why personification. Alliteration इसलिए क्योंकि वेरी में भी डब्ल्यू साउंड है एंड वीकलिंग्स में भी डब्ल्यू साउंड है, दैट्स वाई. एंड क्लेवर एंड वीकलिंग सेम लाइन में है, दैट्स वाई एंटीथीसिस. क्लेवर मतलब चतुर एंड वीक मतलब कमज़ोर. अब कमज़ोर इंसान क्लेवर नहीं हो सकता, दैट्स वाई यहाँ पे वीकलिंग्स और क्लेवर एक सेंटेंस में या ऑपोजिट वर्ड्स कंसिडर हुआ है. नाउ फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेस, क्रम्बलिंग डोर्स. क्रम्बलिंग यहाँ पे रिपीट हो रहा है, दैट्स वाई रिपीटेशन. एंड टोटोलॉजी बिकॉज फ्रेल एंड क्रम्बलिंग का मतलब सेम होता है, लाइट, वीक. क्रम्बलिंग राफ्टर्स, क्रम्बलिंग वुड. यहाँ पे क्रम्बलिंग वापस रिपीट हो रहा है, दैट्स वाई क्रम्बलिंग. एंड टोटोलॉजी बिकॉज राफ्टर्स एंड वुड्स दोनों सेम है, राफ्ट भी वुड में से ही बनती है, दैट्स वाई यहाँ पे सेम मीनिंग की वाली चीज़ें हैं. क्रम्बलिंग बॉडीज, क्रम्बलिंग लाइव्स, क्रम्बलिंग हार्ट्स. यहाँ पे क्रम्बलिंग रिपीट हो रहा है, दैट्स वाई रिपीटेशन. एंड बॉडीज, लाइव्स एंड हार्ट्स तीनों चीज़ पार्ट एक पर्सन के, दैट्स वाई यहाँ पे synecdoche. Now the wind god winnows and crushes them all. अब crush and winnowing ये दोनों पावर ऑफ ह्यूमन क्वालिटीज हैं, दैट्स वाई wind god को दी है हमने, इसलिए personification. and wind and winnows alliteration. He won't do what you tell him. अब यहाँ पे w साउंड भी रिपीट हो रहा है, दैट्स वाई alliteration. He won't do मतलब wind चीज़ ही मतलब कुछ कर नहीं सकता, मतलब ये ह्यूमन क्वालिटी, कुछ ना करना भी एक ह्यूमन क्वालिटी, दैट्स वाई पर्सोनिफिकेशन. लिटोर्स इधर यहाँ पे नॉट है इसलिए. सो कम लेट्स बिल्ड स्ट्रॉन्ग होल्स, लेट्स जॉइन द डोर्स फॉर्मली. रिपीटेशन बिकॉज लेट्स रिपीट हो रहा है. एंड synecdoche बिकॉज डोर्स हाउस के लिए स्टैंड करता है, दैट्स वाई. प्रैक्टिस टू फॉर्म द बॉडी. यहाँ पे बॉडी पीपल की बात है, हमें बॉडी नहीं, हमें लोगों को हमें स्ट्रॉन्ग करना है, दैट्स वाई यहाँ पे बॉडी synecdoche. मेक द हार्ट स्टेडफास्ट. यहाँ पे synecdoche क्योंकि यहाँ पे हार्ट लोगों के लिए एक्ट कर रहा है. नाउ डू दिस एंड द विंड विल बी फ्रेंड्स विद अस. अब विंड एक ह्यूमन नहीं है और हमने फ्रेंड बनाना है इसको, तो ये भी ह्यूमन क्वालिटी दी हमने, दैट्स अ पर्सोनिफिकेशन. एलिट्रेशन क्योंकि डब्ल्यू साउंड रिपीट हो रहा है. द विंड ब्लोज आउट वीक फायर्स. अब ब्लो करना वो भी एक ह्यूमन क्वालिटी है, दैट्स वाई पर्सोनिफिकेशन. एंड डब्ल्यू साउंड, दैट्स वाई एलिटरेशन.
ही मेक्स स्ट्रॉन्ग फायर्स रोर। यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग नहीं बनाता फायर्स को, मतलब उसने कुछ बनाने स्ट्रॉन्ग बनाने की बात है, वो भी ह्यूमन क्वालिटी, दैट्स व्हाई ये पर्सोनिफिकेशन। एलिटरेशन, फायर्स एंड फ्लरिश, एफ साउंड रिपीट हो रहा है, दैट्स व्हाई। एंड स्ट्रॉन्ग एंड फ्लरिश वो दोनों सेम मतलब है यहाँ पे, इसलिए टोटोलॉजी। नाउ हिज फ्रेंडशिप इज गुड, पर्सोनिफिकेशन। अब वेन फ्रेंडशिप नहीं करता, मैंने ये पहले भी कहा, दैट्स व्हाई पर्सोनिफिकेशन ह्यूमन क्वालिटी है। वी प्रेज हिम एवरी डे, हम उसकी तारीफ करते रोज, ये भी ह्यूमन को, हम कोई नॉन लिविंग थिंग की तारीफ नहीं करेंगे, ये भी ह्यूमन क्वालिटी है, इससे पर्सोनिफिकेशन। तो दैट्स ऑल, ये चैप्टर यहीं पे खत्म होता है। ये चैप्टर का एक बेसिक सा मोरल है कि हमें वीक नहीं बनना, अगर वीक बनेंगे तो विंड जैसी हवा भी हमें उड़ा देगी, मतलब लोग हमें नहीं जीने देंगे। तो हमें कुछ भी, अगर हम सक्सेस हासिल करनी जिंदगी में, तो हमें स्ट्रांग बनना पड़ेगा। तो if you like the video, please like, share and subscribe my channel and forward it to your friends, maybe उनको काम आ जाए। तो थैंक यू।